وسلام على حبيبه المصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله واصحابه الكرام وابنه الكريم وبارك وسلم صلاه دائمه سرمدا ابدا بحمدی تعالیٰ و بکرم مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ آج کی شب میں قرآن عظیم کے 22 پارے مکمل ہو چکے ہیں۔ اللہ عز و جل بقیہ قرآن عظیم کو صحیح تجوید سے پڑھنے اور آپ سب کو سماعت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ 22 پارے کے آخر میں سورہ یاسین کی ابتدا ہوتی ہے اور ہم نے سورہ فاطر کے اختتام تک آج تلاوت کی ہے، انشاءاللہ کل سورہ یاسین سے تلاوت ہوگی۔ اللہ نے چاہا تو کل مکمل یاسین مبارکہ سنانے کی کوشش کی جائے گی۔ آج ہم نے جو سورتیں تلاوت کی ہیں اس میں جو سورہ احزاب ہے اور اس کے بعد سورہ سبا اور سورہ فاطر، میں 21 پارے کے سلسلے میں بھی کل جیسے کہ آپ کو عرض کیا تھا کہ سورہ روم اور سورہ لقمان، سورہ سجدہ جو کل ہم نے تلاوت کی تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان والوں کو ایک بہت پہلے ہی بشارت دے دی تھی۔ کس بات کی؟ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یہ بتایا تھا کہ رومی مغلوب ہو جائیں گے، روم والے لوگ، یہ جو عیسائی تھے، ایک وقت ان کا ایسا تھا کہ ان کی طاقت کے برابر کسی کی طاقت نہیں تھی، روم والوں کی۔ انہیں کو رومی کہا جاتا ہے، آج بھی وہ روم کنٹری موجود ہے، عیسائیوں کا یہ ہیڈ کوارٹر ہوا کرتا تھا اس وقت، اور ان کا دارالخلافہ یا سمجھ لیں جہاں سے پائے تخت وہ روم سے ہی چلتا تھا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ تشریف لے گئے تو مدینہ جب پہنچے میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اس وقت یہ سورت نازل ہوئی ہے، اور جب کہ آپ کو پتہ ہے کہ چند ہی مسلمان ہیں اور وہ بھی اس میں اکثر مسلمان غریب ہیں جن کے مال و متع ویسے ہی مکہ والوں نے لوٹ لیے تھے۔ مدینہ میں جانے کے بعد ان کے پاس گھر بھی نہیں ہیں، بڑے تجارت کے اسباب بھی نہیں ہیں۔ ان حالات میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے رسول کو اگر کسی بات کی خبر دے رہا ہے تو دنیا کی سب سے بڑی طاقت کے بارے میں۔ مسلمان جب یہ بولنے لگ گئے کہ دنیا کی سب سے بڑی طاقت روم، یہ شکست کھا جائے گی اور یہ مغلوب ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے، تو مکہ والے ان کا مذاق اڑانے لگے۔ ان کو دیکھو، ان کی حیثیت کیا ہے، یہ چھوٹے لوگ ہیں، غریب لوگ ہیں، اور بڑی طاقت کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ وہ مغلوب ہو جائیں گے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی چھوٹے گاؤں کے رہنے والا آدمی بڑی بڑی طاقتوں کے ختم ہونے کی بات کہے تو دنیا اس کا مذاق اڑاتی ہے، یہ بظاہر دیکھا جائے۔ تو مکہ والے مشرکین صحابہ کا مذاق اڑانے لگے کہ یہ رومیوں کے بارے میں کہہ رہے ہیں، روم کی طاقت جانتے بھی ہو کہ کیا ہے؟ روم کے پاس لاکھوں کی فوج اور پورا ٹرینڈ لوگ ہوا کرتے ہیں، بہت کچھ ان کے پاس اسلحے اس زمانے کے، اور طاقت بھی، دولت بھی، سب کچھ ان کے پاس تھا رومیوں کے پاس۔ اور ادھر دیکھو تو صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین ایک کھجور پر پورا دن گزارا کر رہے ہیں، اسباب نہیں، کچھ نہیں۔ ان حالات میں جب وہ روم کے فتح کی بات کریں، روم کے مغلوب ہونے کی بات کریں تو دنیا کے تو سمجھ میں نہیں آئے گا، دنیا تو مذاق ہی اڑائے گی۔ لیکن حالات نے دیکھا، چند سال گزرے، چند سال گزرے، یہی مدینہ کے وہ صحابہ جو پیوند لگے کپڑے پہنتے اور پیروں میں چپل تک نہ ہوتے، ان کا ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر ملک روم تک پہنچا اور روم کے تخت کو بھی الٹ کر کے رکھ دیا۔ ہاں،
निकल करके सहरा से जिसने उलट दिया था तख्ते रोमा को, इकबाल ने कहा है ना, निकल करके सहरा से जिसने उलट दिया था तख्ते रोमा को, सुना है कुदसियों से मैंने कि वो शेर फिर होशियार होगा, इकबाल ने कहा है। तो ये वही सहाबा इकराम रिद्वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन हैं जिनको देख करके मक्का वाले मजाक उड़ाते थे कि इनकी हैसियत क्या है, लेकिन उन्होंने दुनिया की सबसे बड़ी ताकत से टक्कर लिया और रोम जो है शिकस्त खाकर बिखर गया, कई टुकड़ों में तकसीम हो गया, उनके अंदर आपस में इख्तलाफात भर गए। रोम की शिकस्त हुई, उसके बाद फिर ईरान की भी शिकस्त हुई, दो बड़ी सुपर पावर ताकतें उस ज़माने की, एक रोम और एक ईरान। रोम को ही कैसर कहते हैं, ईरान के बादशाह को किसरा कहते हैं। कैसर और किसरा अगर कहीं टूट करके गिरे हैं तो वो मोहम्मद के ग़ुलामों के कदमों में गिरे हैं सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसहाबी वसल्लम। मेरे अजीज़ों, ये वही सहाबा थे जिनके बारे में इकबाल ने कहा था कि कुछ बात तो है कि मिटती नहीं हस्ती हमारी, सदियों राह है दुश्मन दौरे जमा हमारा। और फिर इकबाल ने उन्हीं के लिए कहा था कि थमता न था किसी से सैले रवा हमारा, कोई रोक नहीं पाता था इस तूफान को जो मदीने से निकला था। सारे खसो खाशाक बहा ले जाए, सारे मुल्क जो है इनके जेरे नगी हो जाए। फिर अचानक ये ज़माना आया कि वो सैलाब रुक सा गया है, हाँ इसको किसी ने बंद बांध दिया है, ऐसा लगता है जैसे फालिज हो गया, हाँ ऐसा लगता है जैसे किसी ने बहुत तेज़ ब्रेक लगा दिया। कौन लगाएगा, खुद ही हमारे आमाल हैं, ये हमारे शामत आमाल की वजह है कि हमारे टायर चलने से अब रुक चुके हैं, कदम आगे बढ़ने से अब रुक चुके हैं, जाम हो चुके हैं। बस इसका इलाज वही है जो सहाबा इकराम ने महसूस किया था और उसको इलाज के तौर पर ही इकबाल ने बताया था, तुम्हारा इलाज जो है सिर्फ इतना ही है कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज़ है क्या लौहो कलम तेरे हैं। तरीक़े मुस्तफ़ा को छोड़ना है वजह बर्बादी, इसी से कौम दुनिया में हुई है बेइक्तदार अपनी, हमें करनी है शहनशाह है बतहा की रजा जोई, वो अपने हो गए तो रहमत परवरदिगार अपनी। इलाज भी इसी में है, सबब कुछ और है जिसे तू खुद समझता है, जवाल बंदे मोमिन का बेजरी से नहीं। माल ना होना ये हमारा जवाल नहीं है, ताकत ना होना, सियासत ना होना, हुकूमत ना होना, ये हमारे जवाल का सबब नहीं। हमारे जवाल का सबब वो तुमको भी मालूम है क्या है, सबको मालूम है, सबब कुछ और है जिसे तू खुद समझता है, इकबाल ने कहा है। और छुपाते कुछ और हो, बोलते कुछ और हो, कहते हो कि हमारे पास एजुकेशन की कमी है, हमारे पास सियासत की कमी है, ताकत की कमी है, असबाब की, सबब कुछ और है जिसे तू खुद समझता है, ये असबाब नहीं। अगर यही सबब होता कि ताकत की कमी, असबाब की कमी, तो फिर उन सहाबा के कदमों में सारे मुल्क क्यों गिरे पड़े जा रहे थे जिनके पास बज़ाहिर खजूर भी खाने को नहीं थी, पहनने के कपड़े भी नहीं थे और लड़ने की तलवारें भी नहीं थी, फिर क्यों टूटी जाती थी उनके कदमों पे दुनिया। सबब कुछ और है जिसे तू खुद समझता है, वो सबब क्या है, वही सबब है जिसको तुम भी भुला बैठे हो और एक ज़माना भुला बैठा है कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की वही मोहब्बत जिसको इकबाल ने कहा मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है, इसी में हो अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है, इसी में हो अगर खामी, यहीं जा कर के खामी है। बहरहाल रूमी मगलूब हो गए, चंद ही सालों के बाद मुल्क रोम टूट कर ख़त्म हो गया, उनकी सल्तनत जो ख़त्म हुई तो फिर वैसी ताकत आज तक नहीं आ सकी, आज तक नहीं आ सकी। और इसी तरह किसरा की जो हुकूमत ख़त्म हुई ईरानियों की, 14 सदियां गुजर गई, आज तक दोबारा फिर कोई किसरा नहीं आया, ना कोई कैसर आया ना कोई किसरा आया। क्यों? जो ज़र्ब लगी थी वो नबी पाक के ग़ुलामों की ज़र्ब लगी थी, जो उनके कदमों में टूट कर गिर पड़े, फिर दोबारा वो ताकतें आई नहीं। और मैं कहता हूँ इंशाअल्लाह क़यामत तक नहीं आएगी, क़यामत तक नहीं आएगी। मैं आपको एक खसूसियत बताऊँ सैयदना खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह ताला की, आपकी ये स्पेशलिटी है,
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में एक सहाबी सैफुल्लाह, अल्लाह की तलवार इनको कहा गया। पता है आपको, हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने तकरीबन 9 साल के अंदर 125 जंगें लड़ी, 125 जंगें। और जब वो जंग में लड़ने के लिए हाजिर होते, मेरे अजीज व कड़ियल जवान भी थे, उनकी तलवार, एक तलवार 35 किलो की है और ढाल जिससे वो अपने आप को रोकते थे वो 40 किलो का है। और फिर उसके बाद फुर्तेलापन इतना कि वो तलवार ऐसे घूमती जैसे उनके हाथ में कुछ है ही नहीं। जंगे मौता, एक जंग ऐसी है जिसमें हज़रत खालिद बिन वलीद कहते हैं 9 तलवारें मेरे हाथ से टूटी हैं, 9 तलवारें एक बाद दीगरे टूटती गई, फिर दूसरी ली है, वो टूटी फिर तीसरी लिया। अब वो किस अंदाज से, किस जज्बे से वो मैदान में जमे रहते होंगे। मैं जो बात अर्ज करने जा रहा हूँ वो ये है कि सैयदना खालिद बिन वलीद की सरबराही में और आपकी सिपह सालारी में जितने इलाके फतह हुए, बहुत इलाके हैं, जॉर्डन है, मुल्क शाम के कई इलाके हैं, यमन के कई इलाके हैं, ये जितने इलाके हज़रत खालिद बिन वलीद की सरपरस्ती में फतह हुए, याद रखें तवज्जो के साथ, औरों ने भी जंगें की हैं, बादशाहों ने भी जंग की हैं। एक बादशाह किसी मुल्क के साथ लड़ता है, इलाका फतह कर लेता है, फिर कई साल तक उस बादशाह की हुकूमत चलती है, फिर कोई दूसरा आया वो इलाका फिर किसी और ने फतह कर लिया, होता रहा है ना। हिंदुस्तान पर ही कई मर्तबा कौन कौन हमले किए, किसकी किसकी हुकूमत चली, फिर वो हुकूमतें ख़त्म हुई, फिर कोई और आया, फिर कोई और आया, ये सिलसिला चलता रहा है। लेकिन खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह तआला अन्हु का रिकॉर्ड है कि जो इलाके आपके ज़माने में फतह हुए, 1400 साल गुजर गए, आज तक वो इलाका फिर किसी और के पास नहीं गया, आज तक वो इलाका कोई और फतह नहीं कर सका, आज भी वो दामन इस्लाम में है, आज भी वहाँ परचम इस्लाम ही लहरा रहा है। ये सैयदना खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की फतह है। बहरहाल मैं बात जो अर्ज़ कर रहा था वो यही है कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम बज़ाहिर असबाब कुछ नहीं थे, लेकिन उन्होंने पूरी दुनिया को अपनी ताकत का लोहा मनवा कर रहे हैं। अहज़ाब, सूरह अहज़ाब की हमने कल तिलावत की है और आज भी कुछ हिस्सा उसका। एक जंग हुई है जिसको अहज़ाब कहते हैं और जंगे खंदक, नाम सुना होगा, खंदक को ही अहज़ाब कहते हैं, जंगे खंदक का ही नाम जंगे अहज़ाब, ग़ज़वे अहज़ाब। ये जंग बड़ी आजमाइश की थी। बाज़ लोगों को ऐसा लगता है कि जंगों का ज़िक्र क्यों, मेरे अजीज़ों अगर मैं जंगों का ज़िक्र ना करूं तो मेरे नबी की सीरत ही कम्प्लीट नहीं होगी। किसी को बुरा लगता है तो मुझे क्या फ़र्क पड़ता है, मेरे दामन इस्लाम में जो तारीख है वो बता करके रहूँगा। जाहिर सी बात है किसी और को अगर तकलीफ़ होती है तो उसकी तकलीफ़ का सबब मैं नहीं हूँ, उसका कोड़ दिमाग है। हर एक की तारीख में कुछ ना कुछ जंगें हुई हैं, बहुत सारे लड़ाइयाँ हुई हैं। जाहिर सी बात है कि हमारे इस मुल्क अज़ीज़ हिंदुस्तान के आज़ादी के वक्त क्या जंगें नहीं हुई। अगर इंग्लैंड वाले ब्रिटिश लोग बोलने लग जाएं कि नहीं आज़ादी के किस्से मत सुनाओ हमें बुरा लगता है, तो हम क्या करें, हम तो अंग्रेज़ों को मार भगाए ना, अंग्रेज़ों के खिलाफ जंग हुई है। अब अंग्रेज़ अगर ये कहने लग जाए कि नहीं आज़ादी के किस्से मत सुनाओ हमें बुरा लगता है, तो उनके बुरा लगने से मैं अपने मुल्क की आज़ादी के किस्से सुनाना नहीं छोड़ूंगा, ये मेरा अपना हक है। दीन इस्लाम के इब्तिदा में जिन जालिमों ने इस्लाम के खिलाफ कोशिशें की और उनकी हर्जा सराइयों को और उनकी दुश्मनियों को कैसे जेर किया मेरे नबी के गुलामों ने, यह सुनाना मेरा हक है और हर मुसलमान का हक है। क्योंकि जो भी साजिशें होती रही हैं उनको सुनाना ये बच्चों के लिए यह नहीं है कि हम जंगजू बना रहे हैं, बल्कि हम अपनी अजीम रोशन तारीख इनके सीनों में मुंतकिल कर रहे हैं। और हक किसे कहते हैं, बातिल किसे कहते हैं, ये समझाना हर बाप की जिम्मेदारी है। अहज़ाब, ये जंग भी जो हुई है खंदक, मुशरिकीन के साथ लड़ाई हुई, दुश्मनों के साथ। एक बात मैं आपको बताऊं, पहले भी मैंने अर्ज़ किया है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम
और उनके सहाबा मक्का वालों को छेड़ छेड़ करके लड़ने के लिए जाते थे या मक्का वाले लड़ने की तैयारियां किया करते थे। इल्ज़ाम है ना आज बहुत सारे लोग कि ये जंगें करते थे जंगें करते थे। इसकी मैं एक वजह बताता हूँ आपको, आप अगर सेंस रखते हैं थोड़ी बहुत अकल रखते हैं तो खुद समझ लेंगे। अगर हुबली, अल्लाह ना करे, हुबली शहर है और बेलगाम शहर है, दो बड़े शहर हैं, दोनों शहर के कुछ लोगों के दरमियान लड़ाई हो गई या कुछ मामलात हो गए, हुबली के आसपास में अगर लड़ाई हुई है तो आप क्या कहेंगे इस चीज़ को? अकल वाले समझते हैं, बेलगाम वाले लड़ने आए थे या हुबली वाले गए थे? वो लोग 100 किलोमीटर दूर से सफ़र करके यहाँ आए हैं, इसीलिए करीब में लड़ाई हुई। और अगर उस शहर के करीब में लड़ाई होती तो आप पर इल्ज़ाम होता कि आप गए थे लड़ने के लिए। बात सही है। अब जितनी भी जंगें आप देखेंगे, जंगे बदर, जंगे उहद, जंगे खंदक, ये सब मदीने के आसपास हुई हैं। इसका मतलब ये है कि सहाबा नहीं जाते थे, मक्का वाले लड़ने के लिए आते थे। कीड़े कम थोड़ी ना थे, मार खाते थे, मरते थे, फिर आते थे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम और सहाबा को छेड़ना उनकी आदत थी। जंगे खंदक भी जो हुई है वो कहाँ हुई? मक्का में नहीं हुई, मदीने के आसपास। मदीने से सिर्फ 5 किलोमीटर का फासला है। ये मक्का वाले पूरी तैयारी करके 12,000 लोगों को जमा करके लाए थे, इतना बड़ा लश्कर कि जंगे उहद के बाद ये तीसरी जंग थी। उनका हौसला थोड़ा बढ़ गया था, मदीने वालों को मारेंगे। और मदीने में रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ जो सहाबा, उस वक्त भी फाके का आलम था, अभी पूरे इस्टेब्लिश नहीं है। और ये जो जंग लड़ी गई है वो एक अलग टेक्निक से लड़ी गई थी। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, सहाबी रसूल, वो फ़ारस के रहने वाले थे। वहाँ जो जंगें लड़ी जाती थी, दो जमातों के बीच में एक गड़ा खोद दिया जाता था, खंदक। अरब वालों को ये तरीक़ा मालूम नहीं था। हज़रत सलमान फ़ारसी ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में मशोरतन अर्ज़ किया कि मुशरिकीन मक्का अगर आएंगे तो ऐसा है कि मदीने में दाखिल होने का एक ही बड़ा रास्ता है जिससे पूरी फ़ौज जा सकती है, बाकी सब छोटे छोटे रास्ते। उस बड़े रास्ते के बाहर हम लोग एक बड़ी खंदक खोद देते हैं ताकि वो आए तो मदीने शहर के अंदर ना आए, क्योंकि जब शहर में अगर लड़ाई होगी तो घर टूटेंगे, बस्तियां उजड़ेंगी, दुकान बर्बाद होंगे, बहुत कुछ हो जाएगा। इसलिए इनको शहर के बाहर ही घेर देते हैं। हुजूर ने उनका मशवरा पसंद किया और खंदक खोदी गई। तकरीबन 1 महीने तक खोदी गई थी और वो काफ़ी बड़ी खंदक। अरब का तेज़ दौड़ने वाला अच्छी नस्ल का घोड़ा भी छलांग लगाकर उस खंदक को पार नहीं कर सकता था, इतनी चौड़ी थी वो खंदक। उस खंदक को खोदने में खुद मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ में कुल्हाड़ी उठाई है। और ये वो दौर था जब सहाबा भूख की शिद्दत की वजह से पेट पर पत्थर बांधते थे। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं, नहीं बल्कि दूसरे सहाबा इकराम से ये रिवायत है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम उस वक्त अपना जुब्बा उठाकर दिखाते हैं तो आपके पेट पर 2 पत्थर बंधे हुए थे। ये पत्थर क्यों बांधते थे उस वक्त? कि मजबूत एक कपड़े से पत्थर बांध दिए जाते थे ताकि भूख परेशान ना करे। पेट अगर खाली छोड़ दिया जाए तो बार बार भूख लगती है, और इस पेट को टाइट बांध दिया जाए तो भूख कम लगती है। यह अरबों का तरीका था, पेट पर पट्टा बांध लेते थे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम उस वक्त पत्थर बांधे रहते थे कि भूख परेशान ना करे। और खंदक जो खोदी गई है इन्हीं फाका कशी के आलम में खोदी गई है। फिर उसके बाद मुशरिकीन जब आए तो वो देख करके हैरत में रह गए, ये क्या तरीक़ा है, हमको शहर में दाखिल होने नहीं दिया जा रहा है, या मतलब ये चीज़ नहीं थी उनके लिए। खंदक के उस तरफ खड़े हो गए। जंग शुरू नहीं हुई, उसमें 3 बड़ी जमातें थीं, कबीले बनू गतफान और कुरैश, और फिर एक नजद का एक कबीला था। बड़े बड़े 3 कबीले उसमें आए थे जंग करने के लिए। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम और उनके सहाबा, आजमाइश में आपको बताऊं कैसी थी। मदीने वाले उस वक्त जितने थे सबके साथ मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एग्रीमेंट किया था, जो यहूदी हैं, ईसाई हैं, सबके साथ।
कि हमला मदीने पर हो रहा है, लिहाजा हम साथ मिलकर के लड़ेंगे, शहर की हिफाजत ज़रूरी है। यहूदी जो थे उसमें बनू नुज़ैर एक कबीला है और बनू कुरैज़ा, ये दो कबीले थे। बनू नुज़ैर के साथ भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआहिदा किया था, मक्का वालों के ख़िलाफ़ हम सब मिलके लड़ेंगे, क्योंकि नुकसान होगा तो तुम्हारा भी होगा हमारा भी होगा मदीने पर। तो सब का इस बात पर एग्रीमेंट था। लेकिन आपको मैं बताऊं, जब लड़ाई के लिए आए तो तय यही पाया था कि वो मदीने के जितने यहूदी और ईसाई हैं वो भी हुजूर के साथ खड़े रहेंगे। लेकिन इन जालिमों ने क्या किया, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ आए नहीं मैदान में, चंद अपने लोगों को भेजा और अपने सारे किले में यहूदी बैठकर मीटिंग करने लगे और हुजूर पाक की सारी तैयारियों की खबरें मक्का के काफिरों को देने लगे, मुशरिकीन। ये धोखेबाज थे, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी खबरें मक्का वालों को पहुंचाने लगे। इन्होंने धोखा दिया, खिदा किया, गिश किया, ये सारी चीज़ें हुई। अब जो हुजूर के साथ थे उसमें कुछ मुनाफिकीन भी आए हुए थे और वो मौसम की सख्तियाँ देखने लगे। ऐसी हवाएं तेज़ चली कि लोगों का खड़ा होना मुश्किल था वहाँ। हुनालिका बुतुलियल मुमिनून वज़ुलज़िलू ज़िलज़ालन शदीदा, अल्लाह फरमाता है ये वो जगह थी जब मोमिनों को आजमाया गया और उन्हें बहुत अच्छी तरह से हिला दिया गया था। वहीद यकुलुल मुनाफिकूना, और उस दिन मुनाफिक ये कह रहे थे, क्या कह रहे थे, अरे हमारे घर में औरतें खाली हो गई हैं, छत उड़ गई हैं और हमको जाना है मदीने में। ये कह कर के हुजूर को छोड़ कर चले गए। जो जमात में ये वो लोग थे जो मुसलमान नज़र आते थे, हुजूर के साथ नमाज भी पढ़ते थे, उनका सब मुसलमानों के साथ चलता था, लेकिन जब हालात सख्त हो गए भाग गए। वो एक ही लाठी से भागने वाले लोग सब मदीना में भाग करके चले गए। और मैदान में कौन बचे, वही सहाबा जो नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के लिए अपनी जान भी कुर्बान करने के लिए हाजिर रहा करते थे। वाशिकीन की जमात खड़ी रह गई, उसमें चंद लोग थे। अब मुझे बताइए, मुनाफिकीन छोड़कर मदीने गए, यहूदी धोखा दे करके मीटिंग कर रहे हैं मदीने में बैठकर, और सामने 12,000 का लश्कर है मुशरिकीन का और खंदक है, और सहाबा के पास खाने पीने को कुछ भी नहीं है। एक रात ऐसी भी आई, एक रात कि वो मुशरिकीन वहाँ बड़े बड़े जानवर ज़बह करके भून रहे थे, गोश्त खा रहे थे, रोटियाँ पक रही थी। जाहिर सी बात है उधर के खाने की खुशबू इधर भी आती होगी। और इधर सहाबा का हाल ये था कि 10-10 सहाबा में 4 खजूरें घूमा करती थी, 10-10 सहाबा में। रात के वक्त सहाबा खड़े रह जाते और उनके खाने पीने चल रहे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछा कि मुझे लगता है कि तुम्हें खाने की खुशबुओं ने परेशान कर रखा और उधर के खाने की। मैं एक बात बताता हूँ, हुजूर अगर खीमे में आराम कर रहे हो, घर के अंदर हो, एक भी कोई सहाबी इधर से उधर गया हो दो रोटियाँ मांगने के लिए या एक बोटी मांगने के लिए, क्या मियाँ हमें भी थोड़ा सा खाना पानी दे दो, लंगर बटता है तो कैसे भीड़ लग जाती है, एक सहाबी भी गया हो, तारीख में ढूंढ करके निकालो, एक सहाबी से भी आप नहीं दिखा सकोगे। ये वो लोग नहीं हैं जो 500,000 की नोट दिखाए तो पार्टी बदल लें। हाँ, सुबह कुछ और झंडा, दोपहर में कुछ और झंडा, शाम में कोई और झंडा, सबके हजार हजार हैं, गले में पट्टा भी अलग अलग है, सुबह नीला पट्टा था, दोपहर में पीला पट्टा और रात में लाल पट्टा। ये सारे दुपट्टे वाले, इनका कोई अपना मौकफ नहीं होता, सिर्फ और सिर्फ दौलत के हवस में इधर से उधर बदलने वाले। मेरे अजीज़ो, सहाबा इकराम का हाल ये था, शिद्दत की भूख थी लेकिन खाने ने उनके कदमों को नहीं डगमगाया। हुजूर पाक ने जब पूछा तो सहाबा अर्ज़ करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, हम में से कोई इस मैदान में खाने रोटी बोटी के लिए नहीं आए, हम तो अपनी जानें आपके कदमों पर लुटाने आए हैं। सहाबा इकराम का वो जज्बा था।
उसके बाद हुआ क्या, एक सहाबी की वजह से पूरी जंग पलट गई। हजरत नईम ये उधर के खीमे के थे, ईमान ले आए, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे जमाले जहां आरा को देखकर वो बेकाबू हो गए, खंदक क्रॉस करके आए, ईमान ले आए। और फिर हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से इजाज़त लेकर के वापस उसी खीमे में गए। उन तीनों कबीलों में जो थे, बड़े बड़े जो तीन कबीले थे, उनके तीनों के दरमियान कुछ ना कुछ चल रही थी बातें। जाहिर सी बात है, लीड कौन करेगा, आगे कौन जाएगा, इसमें बहुत सारे झगड़े हुआ करते हैं, उनके अंदर इत्तेहाद नहीं था। हज़रत नईम रदी अल्लाह ताला अन्हु ने इसी बात, इसी कमज़ोरी को उनके महसूस किया और तीनों कबीलों को बराबर बराबर अपनी अपनी जगह पर लगाया। कबीले बनू गतफान से उन्होंने कहा कि तुम तो बेवकूफ़ बने जा रहे हो, कुरैश जो है अपने मुजाहिदीन और अपने सिपाही पहले नहीं उतारेंगे, पहले तुम्हारे उतारेंगे। और बनू नजद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुआहिदा कर चुके हैं, हाँ वो तो ख़त्म करने वाले हैं, जंग में लड़ेंगे नहीं। उन सब में आपस में ही ये शक था कि हम सब धोखे में तो नहीं आ गए। तीनों कबीलों के दरमियान ऐसी बातें हो गई कि दूसरे दिन उठ करके सब लड़ने लगे कि तुम्हारे पहले उतारो, तुम्हारे पहले उतारो, इसलिए कि उनको ये शक हो गया था कि अगर ये कबीला अपने सिपाहियों को नहीं उतार रहा है तो इसका मतलब है दाल में कुछ काला है। वो कबीला भी यही समझ रहा था कि ये क्यों नहीं उतार रहे। इन तीनों के दरमियान ऐसी फूट पड़ी कि वो आपस में लड़ पड़े। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से अभी जंग की नौबत नहीं आई थी। अच्छा एक बात और बता दो, ये जंग होने से एक रात पहले उधर से तीनों कबीलों के एक एक सरदार आए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, कहा कि हम सुलह कर लेंगे आपसे, जंग नहीं करेंगे, लेकिन सुलह इस बात पर होगी कि मदीने तैयबा की जो खजूरें साल भर में निकलती हैं वो आधी खजूरें हर साल पूरी हमें दे दी जाएंगी बगैर मुआवजे के, ये टैक्स है, ये सुलहनामा है। मदीने के जितने फल हैं आज पूरी दुनिया खा रही है, आप जानते नहीं हैं मदीने की खजूरों की बरकत क्या होती है, अंदाज़ा भी नहीं होगा आपको मेरे अजीज़ों। आज के ज़माने में मैं कह रहा हूँ मदीने के बागात की जो खजूरें निकलती हैं, आपको पता भी है साल में 2 करोड़ हाजी वहाँ पहुँचते हैं, 2 करोड़ तकरीबन, हज के, उम्रा के, रमज़ान के, ये सब मिलाकर साल भर में 2 करोड़ लोगों का आना जाना होता है। और 2 करोड़ में से हर कोई अगर एक एक किलो भी खजूर ले जाता है तो 2 करोड़ किलो खजूर सिर्फ मदीने से निकलती है। और मदीने के बागात कितने हैं वो देखो तो आपको हैरत होगी, कहाँ हैं बागात, बहुत नहीं है, ऐसे नहीं है कि जहाँ तक देखो बागीचे हैं, वो छोटे छोटे बागीचे हैं, कोई 4 एकड़ में है, कोई 6 एकड़ में है, किसी का 10 एकड़ में है, इस तरह के बागात हैं। लेकिन आज तक हमने नहीं सुना कि साल भर में रमज़ान में हो कि हज के मौसम में हो या कभी भी हाजियों को कभी खजूर मदीने में कम पड़ी हो, कभी नहीं हुआ, बल्कि एक्स्ट्रा उनके पास रहती है हमेशा। मदीने की खजूरों की जो बरकत है वो आप सोच भी नहीं सकते, अंदाज़ा भी नहीं लगा सको। ये तो मैं सिर्फ अजवा खजूर की बात कर रहा हूँ जो 2 करोड़ से ज़्यादा निकलती है, बाकी और मदीने में 40 किस्म की खजूरें और पैदा होती हैं। ये तो सिर्फ अजवा की बात मैं कर रहा हूँ, अजवा तो हर कोई ले आता है। अब आप सोचें, उन मुशरिकीन ने एग्रीमेंट में लिखवाया था कि आधी खजूरें हमें दे दी जाएंगी मुफ्त में और हम जंग छोड़ के जाएंगे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने महसूस किया कि सहाबा कम तादाद में, बनू नुज़ैर यहूदी धोखा दे चुके हैं, मुनाफिकीन यहाँ से छोड़ के भाग चुके हैं और इधर इनकी ताकत भी बहुत ज़्यादा है, मौसम भी बड़ा सख्त है। हुजूर पाक सुलह चाहते थे, सुलह का आपने इरादा फरमा ही लिया, 2 सहाबा को उसमें बुलाया, दोनों का नाम साद है, साद इब्ने मुआज और साद इब्ने अबी उबादा रदी अल्लाह तआला अन्हुमा, दोनों मदीने के सरदार सहाबा अंसार सहाबा में, और हुजूर दोनों की इज्जत फरमाया करते थे। दोनों को बुलाया, कहा
मैं इन तीनों कबीलों के सरदारों से बात कर चुका हूँ, तुम क्या सोचते हो? उन्होंने पूछा कि मशवरे यानी सुलह में क्या तय पाया है? हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो मदीने की साल भर की आधी खजूरें ले लिया करेंगे हर साल। हज़रत साद और दोनों साद खड़े हो गए, कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका ये मशवरा है या हुक्म है? हुक्म है तो उसे टाला नहीं जा सकता, अगर आप मशवरा फरमाते हैं तो हमें इजाज़त दें। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, मेरा हुक्म नहीं है, मेरा मशवरा है सुलह करने का। तो दोनों सहाबा उठे और वो एग्रीमेंट का जो पेपर था उसको उठाए और फाड़ दिया। हज़रत साद उस दिन कहते हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, जब हम कुफ्र में थे, जब हम मुशरिक थे, तब इन खबीसों को एक खजूर नहीं देते थे, और आज दौलत ईमान हमारे पास है और आधी खजूरों की बात की जाती है, यानी मदीने के आधे हम जमाने कुफ्र में एक खजूर नहीं देते थे, और आज दौलत ईमान हमारे पास है और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरबराही हमारे साथ है, तो फिर आधी खजूरें देना वो भी इन लोगों के लिए क्या माने रखता है? उन्होंने फाड़ दिया। मेरे आका मुस्कुराए उनकी बात पर। ये नहीं है कि रसूल के खिलाफ हो गए, बल्कि हुजूर उनके जज्बे को देख रहे थे। उसके बाद वही साद हैं जिनको काफिरों ने उसी जंग में तीर मारा था तो हजरत साद की पेशानी पर लगा था और खून का फव्वारा जारी हो गया और उनके हाथ भी कट गया था हजरत साद का तीर से, और हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम खुद उनका हाथ अपने हाथ में पकड़े रहे। हजरत साद का पूरा खून उछलकर मेरे आका के चेहरे पर लगता था। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस सहाबी को इस कदर मोहब्बत फरमाया करते थे। अब सुनिए, दूसरे दिन हुआ वही जो हजरत साद ने चाहा था, कि ये लड़ने की ताकत ही नहीं थी, बल्कि आपस में गत्थम गत्था हुए एक दूसरे से लड़ पड़े और ऐसा लड़े कि इनके तीनों कबीलों के जानवर भिदक गए। किसी को उनका घोड़ा लेकर भागता था, किसी को उनका ऊँट लेकर भागता था, पूरे मैदान में तितर बितर हो गए। जंग का नक्शा जो है आपस में जंग में तब्दील हो गया। इसको अल्लाह ने फरमाया व मकरू व मकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। कुफार मंसूबे बनाते रहते हैं और अल्लाह खुफिया तदबीर करता है, और अल्लाह की तदबीर सबसे बेहतर तदबीर होती है। ख़त्म हो गई, यही जंग अहज़ाब है, यही जंग अहज़ाब। इससे हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब वापस लौट रहे थे, अब सुनिए अब मसला क्या था। वो तो भाग गए, बहुत सारा माल सब छोड़कर मक्का वाले भागे। अब हुजूर को मदीने वापस आना है, मदीने वापस आना है। बीच रास्ते में हजरत जिब्राइल आए, कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रब ताला की यह मंशा है कि उन मुशरिकीन से तो आप निपट गए, वो बनू नुज़ैर यहूदी जो दगा किए धोखा किए उनके साथ भी आप जंग के लिए यहीं से निकले। एक जंग ख़त्म हुई है, अभी मदीने पहुँचे नहीं, फिर जिब्राइल अमीन का हुक्म आया कि यहीं से उनको भी निपटा करके आ जाएं जो धोखा दिए हैं। बनू नुज़ैर ये भी मदीने के बाहर रहते थे, एक किले में बंद होकर उन्होंने एग्रीमेंट भी तोड़ दिया था, बल्कि हथियार साफ कर रहे थे कि अब मक्का वालों ने तो मदीने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मार दिया होगा, हम भी निकलेंगे, हम भी मारेंगे, पूरा मदीना हमारा है। वो सारे शेख चिल्ली के प्लान पहले से बन रहे थे, उन्हें पता ही नहीं मैदान में हुआ क्या है। जब वहाँ पर वो सब मीटिंगें चल रही थी, इधर जिब्राइल अमीन हुजूर से अर्ज़ कर रहे थे क्या का रब तबारक व तआला का हुक्म है। अब मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछा, एक महीने तक जिन्होंने खंदक खोदी हो, भूखे प्यासे खड़े हों, कई जख्मी हो चुके, और इस जंग की इख्तिताम के बाद मदीने लौट रहे हों, बीच रास्ते में हुजूर फिर कहें कि यहाँ से और एक जंग पे जाना है, क्या कैफियत होगी? सुनने में तुम्हें आसान लगेगा, प्रैक्टिकली मालूम पड़ेगा। रोज़े के आलम में सुबह निकल करके किसी जगह जाओ, काम करो, दोपहर में कोई आकर के कहे यहाँ से और एक जगह जाना है, मुंह लटका लो।
हाँ वो सहाबा एक महीने तक वहां खड़े रहे भूखे प्यासे, एक दिन की बात नहीं, जंग में बीच रास्ते में हुजूर पाक ने पूछा सहाबा से, कह मेरे सहाबा जिब्राइल आए और मुझे अल्लाह ताला का पैगाम सुनाए कि यहाँ से बनू नुज़ैर के खिलाफ जंग के लिए हमें निकलना है, जिन्होंने धोखा दिया है मदीने वालों को, तुम्हारा क्या ख्याल है? सहाबा ने कहा कि मरहम पट्टी कर लेंगे, खाना पानी पी कर के खा के आएंगे, बीवियों से बात करके आ जाएंगे, घर बार देख के आएंगे, महीना भर हुआ। हुजूर ने जब पूछा कि तुम्हारा क्या ख्याल है, सहाबा कहते हैं या रसूल अल्लाह देर किस बात की, चले यहीं से चलते। एक सहाबी ने भी ये नहीं कहा कि मदीने जाना है, मदीना 5 किलोमीटर है, वहीं से मेरे आका के साथ चल पड़े। कुरान ने इसीलिए इन सहाबा के बारे में कहा है रदियल्लाहु अन्हुम व रदू अन, अल्लाह उनसे राजी हुआ और ये अल्लाह से राजी हुए। ये यूं ही नहीं, अल्लाह ताला इन सहाबा से क्यों राजी था कि उन्होंने अपनी जानें जोखिम में डाली हैं लेकिन शिकायत कभी नहीं किया, भूख भी बर्दाश्त किया, प्यास भी बर्दाश्त किया, मुसीबतें भी बर्दाश्त की लेकिन शिकायत कभी नहीं किया। बनू नुज़ैर की जंग में भी गए और फिर उस किले का मुआसरा किया। वो तो मियाँ मिट्टू बने हुए पहले से प्लान बना रहे थे, उनको ऐसा लग रहा था हम मार डालेंगे, काट डालेंगे, ख़त्म कर डालेंगे। हुजूर पाक बाहर खड़े सहाबा के साथ, उनको बुलाया आ जाओ। उन्होंने कहा हम जंग करेंगे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हुक्म हुआ कि हम जंग नहीं करना चाहते, तुम आ जाओ, तुम सब ने धोखा दिया, एग्रीमेंट तोड़े। अंदर से उन लोगों ने प्लान बना करके ये कहा कि चलो लड़ते हैं, जितने क्या लड़ पाते मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन शेरों के साथ। नीचे आए, दोपहर तक नहीं हुई कि सब वहीं ढेर हो गए, ढेर हो गए, कई कैदी बन गए और कई मारे गए। और उसके बाद उस इलाके को, उस अड्डे को भी हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया गया, बनू नुज़ैर। अब मदीने तैयबा में नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उसी सल्तनत का इस्टेब्लिशमेंट हुआ जो आज तक हमारा मरकज़ इस्लाम है। हर्जा सराइयाँ मदीने को ख़राब करने की उस वक्त से कोशिशें होती रहीं, जंगें यूँ ही नहीं हुई हैं, वजह तो कुछ तो रही है। कोई भी जिहाद मेरे पास ला करके दिखाओ, मैं असबाब बताता हूँ, उसके रीज़न बताता हूँ कि क्यों हुई, तब तुम्हें पता चलेगा कि इंसाफ और हक किसकी तरफ है। यकीनन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल्लिल आलमीन है। हाँ वो जंगों के लिए नहीं बल्कि ख्वाहिश नहीं फरमाते, खुद मेरे आका ने फरमाया कि जंगों की ख्वाहिश मत करो, ख्वाहिश मत करो, दुश्मन से मुठभेड़ होने की तमन्ना मत करो कि मैं जाऊंगा मारूंगा काटूंगा, नहीं, तमन्ना मत करना, मेरे आका की हदीस है। हाँ हुजूर ने फिर उस हदीस में यह भी फरमाया, हाँ अगर कोई जबरदस्ती तुम्हारे सर पर सवार हो जाए तो फिर अपने कदम भी पीछे मत हटाना, और फिर साबित कदमी के साथ जमे रहना, क्योंकि अल्लाह तबारक ताला ने हमें भी कुव्वत अता फरमाई है, ताकत हमें भी अता फरमाई है। इसीलिए मैं आज ये कहता हूँ मेरे अजीजों, आज कुछ बरसाती कीड़े निकले हुए हैं गली कूचों में और दंगाई जो फसाद मचाकर, मुझे हंसी भी आती है और हैरत भी होती है कि कुछ लोग अपने अपने शक्ति प्रदर्शन के लिए तलवारें लहरा करके दिखा रहे हैं मस्जिदों के बाहर, छुरियाँ चाकूएं तलवारें, क्या अब ये जुलूस तलवारों का होने लग गया? मुझे हैरत होती है कि ये आज इस तरह से क्यों परमिशन दी जा रही, क्यों इजाज़त दी जा रही है, वही बेहतर जाने। लेकिन मैं एक जुमला ज़रूर कहना चाहूँगा इन तमाम कीड़ों से जो अभी अभी बरसात में पैदा हुए हैं, तलवारें तुम उनको दिखा रहे हो जो 1400 साल से करबला सुनते आ रहे हैं, 1400 साल से जो करबला सुनते आ रहे हैं उनके सामने तुम ये सारी चीज़ें लहरा रहे हो। हम ख्वाहिश नहीं रखते जंग करने की, हम अपने मुल्क अजीज़ के अमन को ख़राब होने नहीं देना चाहते, हम यहाँ पर इस मुल्क की फिजा को मुकद्दर और बर्बाद होने नहीं देना चाहते। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ की मिट्टी से हमें मोहब्बत है, अमन व अमान कायम रखने की हम भरपूर कोशिशें करते हैं, लेकिन जिन कीड़ों को आज ये परमिशन दी गई है, इजाज़त दी गई है माहौल ख़राब करने की, मैं उन हुकूमत पर बैठे हुए, तख्त पर बैठे हुए लोगों को भी तंबीह करना चाहता हूँ, अगर तुम ये समझते हो कि इनके लड़ने से सिर्फ तुम्हारी सीटें गर्म होंगी, कुर्सियां रहेंगी, एक दिन आएगा ये आग लगेगी तो कुर्सी भी जलेगी, हाँ आग लगेगी तो कुर्सियां भी जलेंगी। इसलिए कोशिश ये करो कि अमन खराब ना होने पाए।
सारी कम्युनिटियां जिस तरह यहां पर अमन के साथ इज्जत के साथ रहती थी, सब इज्जत के साथ रहे। सारे अमन के पैगाम हमें ही सुनाने के लिए कहा जा रहा है कि मुसलमानों को तंबीह करो, मुसलमानों को समझाओ। समझा समझा करके तो थक गए हम। मुसलमानों को अखलाक ही की तो बातें कर रहे हैं आज तक। हमने कब इनके हाथों में तलवार दिया है, कब इनके हाथों में बंदूकें दी हैं। लेकिन बाज़ाब्ता एक जमात ऐसी है जो पूरे हिंदुस्तान में अपने नौजवानों के जहनों में जहर घोल रही है मुसलमानों के खिलाफ, इस तरह से कि उन्हें तलवारें उठाने का और उन्हें बंदूक उठाने का और उन्हें हथियार उठाने का बार बार उकसाओ वाला बयान और भड़काऊ बयान ये दे दे करके उन्हें प्रिपेयर किया जा रहा है, तैयार किया जा रहा है। क्या ये हमारी आंखों से छुपा हुआ है? आज सब देख रहे हैं सोशल मीडिया पर, बल्कि मैं समझता हूँ डिपार्टमेंट भी देख रही होगी, हुकूमत भी देख रही होगी, सारे लोग देख रहे हैं। लेकिन जिन लोगों ने आंखें मीच रखी हैं आज, कल फिर अचानक खोलना पड़ जाएगा आंखें। इसलिए माहौल खराब करना ये अच्छी चीज़ नहीं है। इसीलिए जो इसने कहा है वो सच कहा है, लगेगी आग तो आएंगे मकान कई जद में। यहाँ हमारा ही मकान थोड़ी ना है, सबके मकान जलेंगे। फिर अल्लाह तबारक व तआला अमन बरकरार रखने की हमें तौफीक अता फरमाए। मैंने सूरह अहज़ाब और जो आपको सूरह रोम के मुतालिक जो अर्ज़ किया, आखिर में मैं सिर्फ इतनी बात बताऊंगा। आज हमने जो पारा तिलावत किया इसमें मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की अज़मत शान मेरे मौला ने बयान की है। अल्लाह फरमाता है, मा काना मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाह व खातमुन नबियीन। मुहम्मद तुम में से किसी मर्द के बाप नहीं, बल्कि वो अल्लाह के रसूल हैं और खातमुन नबियीन हैं, नबियों में सबसे अखीर आने वाले हैं। और अल्लाह ताला ने उनकी अजमत शान में ये फरमाया, इन्ना अरसलना का शाहिदन व मुबशिरन व नदीरा। ए महबूब, हमने आपको गवाह बनाकर भेजा है, हमने आपको गवाह बनाकर भेजा है, और खुशखबरी देने वाला और डर सुनाने वाला और अल्लाह की तरफ दावत देने वाला बनाकर आपको भेजा है। वह सिराजम मुनीरा, और रोशन चमकता हुआ चिराग बना करके भेजा है। अल्लाह खुद फरमा रहा है अपने नबी के बारे में, अल्लाह ने अपने रसूल को क्या बनाकर भेजा है? सिराजम मुनीरा का मतलब एक तर्जुमे में यह फरमाया गया है कि उजाला वाला सूरज बना करके भेजा है। सिराज सूरज को, चिराग को कहते हैं, लेकिन यहां पर चिराग नहीं सूरज बना करके भेजा है। इसीलिए हम अपने नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बारे में ये मौकफ रखते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है मदीने में, लेकिन उनकी चमक हर इलाके में मौजूद है, पूरी दुनिया में उनकी चमक है। जब सूरज एक जगह तुलू होता है, हर जगह नजर आता है, तो मदीने का सूरज भी होगा अपनी कब्र अनवर में आराम फरमा, लेकिन हर मोमिन के दिल में भी है और हर आशिक की आंखों में भी है, हर जगह पर मौजूद है, वो हाजिर व नाजिर है। हमारा अकीदा है ना, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजिर भी हैं नाजिर भी। हाजिर और नाजिर का मतलब क्या है? हाजिर का मतलब मौजूद, नाजिर का मतलब देखने वाला, वो एक ही लफ्ज से समझ में आ जाता है। अल्लाह फरमाता है, ए महबूब, हमने आपको गवाह बनाकर भेजा है। गवाह कौन होता है? गवाह किसको कहते हैं पता है ना? मिसाल मैं आपको बताता हूं, अगर यहां एक्सीडेंट हो गया या कुछ ऐसा हादसा हो गया और उस वक्त आप कोर्ट में पेश किए गए पुलिस की तरफ से, जज आपसे सबसे पहला जो सवाल करता है वो क्या है? क्या तू हादसे के वक्त मौजूद था? अगर आप कहेंगे नहीं था, तो क्या तुम्हारी गवाही, तुमको विटनेस बनाया जा सकता है, साक्षी हो सकते हो? नहीं। जज कहेगा वहां नहीं थे तो फिर यहां क्यों आए? दूसरा सवाल जज का यही होता है, जब ये हादसा हुआ क्या तू अपनी आंखों से देखा है? आई विटनेस इसको कहते हैं। गवाह का उस जगह पर होना भी जरूरी है और देखना भी जरूरी है, तब जाकर के उसकी गवाही कबूल होगी। अब हुजूर गवाह हैं तो किसके गवाह हैं? तफसीर में फरमाया गया, पूरी उम्मतों के हुजूर गवाह बनाकर बनाए उठाए जाएंगे कयामत के दिन। हुजूर सिर्फ अपनी उम्मत नहीं, सारी उम्मतें जो अब तक आई सबके गवाह बनकर के तशरीफ लाएंगे। हुजूर कयामत के दिन सबके गवाह होंगे। किस चीज के गवाह? इनके आमाल के। ये सब अपने नबियों को झुटलाए होंगे दुनिया में, लेकिन वहां कह रहे होंगे हमारे पास नबी आए ही नहीं थे,
फिर रब तबारक व तआला रसूल से फरमाएगा आप क्या फरमाते हैं, हुजूर की गवाही वहां पर ली जाएगी कि ये झूठ बोल रहे हैं, नबी आए भी थे और तबलीग भी किए थे। अब पता ये चला कि रसूल पाक सारी उम्मतों के अगर गवाह बनाकर क़यामत के दिन तशरीफ़ लाएंगे तो इसका मतलब ये है कि हर ज़माने में मेरे आका हाजिर भी थे और नाजिर भी थे, मौजूद भी हैं और देख भी रहे हैं, आज भी वो देख रहे हैं। बहरहाल अल्लाह तबारक व ताला हमें अहले सुन्नत व जमात पर कायम व दायम रखे, मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का सच्चा इश्क हमें अता फरमाए। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।